सिर्फ 10,000 में गेमिंग पीसी, क्या ये पॉसिबल है? आइए बताते हैं, उससे पहले सब्सक्राइब कर लो। तो आज हमारे पास आर्यन भाई का ऑर्डर आता है राजस्थान से, जिसमें यूज होने वाला है i5 4th जनरेशन, H81 मदरबोर्ड, 8GB रैम, 256GB SSD, Eco 400 पावर सप्लाई और एक बेसिक कैबिनेट। ये मेनली एडुकेशन एंड बेसिक टास्क के लिए यूज होने वाला है। इस पीसी का प्राइस रहने वाला है सिर्फ 10,000 रूपए। अब 10,000 में इससे बेटर क्या ही मिलेगा। रही बात गेमिंग पीसी की, तो 25,000 से नीचे गेमिंग पीसी तो भूल ही जाओ। जो लोग इससे कम में गेमिंग पीसी देने का दावा करते हैं, उनसे दूर रहो और जेन्युइन प्राइस में खुद के लिए सही पीसी परचेस करने के लिए MT कंप्यूटर्स को कांटेक्ट करो। हम लोग पैन इंडिया शिपिंग भी करते हैं।